नमस्कार दोस्तों। अगर आप या आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा खर्राटे लेता है, सोते समय स्नोरिंग हो रही है उसे, और उसकी वजह से वो खुद भी परेशान है या उसके घर वाले परेशान हैं, तो ऐसे समय पे आप इस होम्योपैथिक दवाई का प्रयोग करके देखिएगा। आपको डेफिनेटली फायदा होगा। लेमना माइनर। लेमना माइनर की 30x पोटेंसी की होम्योपैथिक दवाई लानी है। इसे दिन में 3 बार 2-2 बूंद लेनी है। आपको खाना खाने के 1 घंटे पहले या 1 घंटे बाद आपको अपने टंग पर उस दवाई को छोड़ देना है। अगर आपको नेजल पॉलिप की प्रॉब्लम है, नाक के अंदर जो हड्डी होती है उसकी मांस बढ़ गई है, या आपको सर्दी की प्रॉब्लम है, नाक में एक अवरोध सा हो गया है और उसकी वजह से आपको खर्राटों की समस्या है, तो ऐसी समस्या में लेमना माइनर सबसे बेहतरीन दवाई है।